अमीर के घर। पापा, हाँ, मेरे सारे दोस्त पिकनिक करने जा रहे हैं। तो हम भी चलेंगे ना बेटा। तो कहाँ चलेंगे पापा? मैथन डैम जाएंगे। नहीं। तो हुंडरू फॉल जाओगे? नहीं, तो पंचर डैम चलते हैं। बिल्कुल नहीं पापा। तो एक काम करो, दीघा चलो। नहीं जाएंगे पापा। तो कहाँ जाओगे तुम ही बताओ। मनाली। नहीं, वो बहुत दूर है, हम नहीं जा सकते। जाइएगा कि नहीं जाइएगा पापा? नहीं तो जाए कुआं में कूद के जान दे दे। नहीं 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 जाएंगे बेटा, जाएंगे। हाँ। चलो, जाएंगे। गरीब का घर। पिताजी, हाँ मेरे सारे दोस्त पिकनिक करने जा रहे हैं। हाँ, तो हाँ, तो हम लोग पिकनिक करने नहीं जा रहे क्या? नहीं। तो समझ लीजिए पिताजी, अगर आप हमको पिकनिक करने नहीं ले जाएंगे ना तो जाके कुआं में कूद के जान दे देंगे। अच्छा, हाँ। कूदो कूदो ना।